إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين قابل احترام علماء کرام میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں بہنوں جس دور سے ہم گزر رہے ہیں ہم سب جانتے ہیں کئی مہینوں سے COVID-19 کے مسئلے کو لے کر ساری دنیا پریشان ہے اور اس کے نتیجے میں انسان کی معاشی زندگی متاثر ہو چکی ہے، کاروبار ٹھپ ہیں، دکانیں بند ہیں، کئی مہینوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، بعض ملکوں میں چیز اب آسانی کی طرف جا رہی ہے، واپس معمول کی طرف لوگ آ رہے ہیں، لیکن ابھی بھی کئی ملکوں میں اور کئی علاقوں میں یہ چیز اسی طرح سے رکی ہوئی ہے جیسے پہلے تھی۔ اس بیماری کی وجہ سے انسان کی صحت متاثر ہوئی، کئی دنیا سے کئی لوگوں کی موتیں ہوئی ہیں، کئی لوگوں نے اپنے رشتہ داروں کو کھویا ہے، کئی لوگ اس بیماری سے متاثر ہو کر پریشان ہوئے۔ اس بیماری کی وجہ سے سیاسی حالات بدلے ہیں، اس بیماری کی وجہ سے سیاسی حالات کے ساتھ ساتھ سماجی حالات بلکہ انسان کی نفسیات بھی اس سے متاثر ہوئی ہے۔ تو اس دور میں، ان حالات میں ہم کو کن چیزوں کا لحاظ کرنا چاہیے، کن باتوں کو سامنے رکھ کر ہم کو چلنا چاہیے؟ ایسے تو بہت ساری باتیں ہیں جو قرآن و سنت میں ہیں، لیکن کچھ خاص باتیں ہیں جن کا لحاظ ان ایام میں، ان دنوں میں ہم کو کرنا چاہیے۔ سب سے بنیادی بات، پہلی بات بطور مقدمہ یہ بات یاد رکھیں کہ ایک انسان کو اپنی آخرت کی تیاری اور اللہ تعالیٰ کی دوڑ کو بھولنا نہیں چاہیے۔ ایک انسان اپنی زندگی میں چاہے اچھے حالات ہوں یا برے حالات ہوں، اس کی دوڑ اللہ کی طرف ہونا چاہیے، اس کی دوڑ جنت کی۔ راستے میں، زندگی میں اچھے اور برے حالات اس پر آتے رہیں گے، لیکن یہ اس کا مقصد بدلنے والے حالات نہ بنے، بلکہ ان حالات کو اس کے لیے مزید دینداری میں اضافے کا ذریعہ بننا چاہیے، نہ یہ کہ اس کی دینداری کو متاثر کرنے والے اور اس کی دینداری میں بگاڑ پیدا کرنے والے بنے۔ تو اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا، وسر رب کی مغفرت کی طرف، وجنہ اور ایک اس جنت کی طرف آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، اعدت للمتقین کر کے رکھی گئی ہے، متقین کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے، تقوی والوں کے لیے، اللہ تعالی کی نافرمانی سے بچنے والوں کے لیے۔ تو معلوم ہوا کہ سب سے بڑا بچنے کا جو معاملہ ہے، یہ اللہ رب العالمین کی نافرمانی، اللہ کو ناراض کرنے والے کام، ایسے کام جو انسان کو ہلاکت میں ڈالنے والے ہیں، ان کاموں سے بچنا سب سے بڑی کامیابی ہے۔ آج آدمی ڈر رہا ہے کہیں بیماری اس کو نہ لگ جائے، کہیں COVID-19 اس کو لپٹ نہ جائے، کہیں دواخانے میں جا کے پڑ نہ جائے، کہیں وینٹیلیٹر پہ نہ چلا جائے، آدمی ڈر رہا ہے کہ کہیں یہ بیماری مجھ کو لپٹ نہ جائے، کہیں میں اس کے یعنی دائرے میں آ کر میرا ہوا سہما ہوا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں، اس سے زیادہ بھیانک گناہ ہے اللہ کی ناراضگی والے کام۔ آخرت میں ہلاک ہوگا ایک ایسی دنیا میں جس میں بچانے والا کوئی نہ ہوگا، اور ایسی دنیا میں جہاں علاج کا کوئی راستہ اس کے لیے باقی نہ ہوگا۔ لہٰذا سب سے بڑی کامیابی انسان کے لیے ہے کہ وہ ان چیزوں سے بچنے کی زیادہ فکر کریں جو اس کو ہمیشہ کے لیے کرنے والی ہے، اور وہ گناہ ہے۔ ان حالات میں جو آج کل چل رہے ہیں، چاہے
ऐसे इलाकों में आदमी रहता हो जहाँ पर हालात अभी वापस अपने मामूल पर आ रहे हैं, या फिर ऐसे इलाकों में हो जहाँ पर हालात अभी भी रुके हुए हैं, परेशानियां अभी भी बाकी हैं, तंगी माशी एतबार से और किसी भी एतबार से, बीमारी के एतबार से परेशानियां अभी भी बाकी हैं, तो ऐसे इलाकों में रहता हो उसको किन चीजों का ख्याल रखना चाहिए? सबसे पहली चीज ये है कि उसको अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए। ये हम सब के लिए है, ये हर हाल में है, खुसूसन मुसीबत के हालात में है। अल्लाह रब्बुल आलमीन बाज़ औक़ात बंदों पर इज्तमाही एतबार से या फिर कभी बंदे की इंफिरादी जिंदगी में मुसीबत डालता है। कभी ये मुसीबत आज़ाद की सूरत में होती है और कभी इस एतबार से होती है कि बंदे को वापस अल्लाह की तरफ लौटाया जाए। ये उसके लिए तंबीह होती है, ये उसके लिए याद दहानी होती है, ये उसको गफलत की नींद से जगाने के लिए होती है। इंसान बाज़ औक़ात दुनिया में खो के गाफिल हो जाता है, गफलत की नींद सो जाता है, अपने मकसद को भूल जाता है, अपने खालिक को भूल जाता है, अल्लाह के दीन को भूल जाता है। दुनिया अपनी तरफ इंसान को इस तरह से मुतासिर कर लेती है, फेर लेती है कि इंसान अपनी जिंदगी की बुनियादी अहम तरीन चीजों को भूल जाता है, उनसे गाफिल हो जाता है। अल्लाह ताला बाज़ औक़ात मुसीबत के हालात इंसान पर डालता है, कभी फर्द पर और कभी मुश्तमा पर, के लिए जगाने के लिए, अल्लाह ताला की तरफ रुजू की दावत देने के लिए हालात आते हैं। तो हमें भी इसमें गौर करना चाहिए कि ये जो हालात हैं क्या हमारी गफलत के नतीजे में तो नहीं आ रहे हैं, हमारी दीन से दूरी की वजह से तो नहीं आ रहे हैं, हमारी दुनिया परस्ती की वजह से तो नहीं आ रहे हैं, और इन हालात में अल्लाह ताला क्या चाहता है हमसे? हमें फौरन दौड़ना चाहिए अल्लाह ताला की तरफ, फिरू इल्लाह, अल्लाह ताला कुरान करीम अल्लाह की तरफ होनी चाहिए, दुनिया की तरफ नहीं, माल मता की तरफ नहीं, बल्कि वह हर आन अल्लाह ताला की तरफ लपकने वाला होना चाहिए। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है अवला यरौन अन्नहुम युफ्तनून फी कुल आम मरतन औ मरतैन थुम्मा ला यतूबून वला हुम यतज़क्करून। सूरह अत्तौबा में आयत नंबर 126 में अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या ये लोग देखते नहीं है कि वो साल में एक या दो मरतबा आजमाए जाते हैं, फितने में, मुसीबत में, आजमाइश में, बलाओं में मुबतला किए जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद ना वो तौबा करते हैं ना नसीहत लेते हैं, ना होश में आते हैं, ना बेदार होते हैं, ना वाज नसीहत पर ध्यान देते हैं, ना अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं, ना तौबा करते हैं, अपने गुनाहों को छोड़ते हैं। साल में एक दो मरतबा कुछ ना कुछ आजमाइश उन पर आती है, कुछ ना कुछ मुसीबत उन पर आती है, हम डालते रहते हैं, लेकिन इन मुसीबतों के बावजूद भी वो होश में नहीं आते, वो जागते नहीं हैं, वो अल्लाह की तरफ तौबा नहीं करते, वो अपने हाल पर और अपने माल पर गौर नहीं करते, नसीहत नहीं लेते। तो ये जो हाल इंसान का है, अल्लाह ताला चाहता ही है कि बंदे पर जब मुसीबत आए, उस पर आजमाइश आए, उस पर बलाएं आए, तो वह जागे, वो अल्लाह की तरफ तौबा करते हुए लपके, वो अपनी जिंदगी पर, अपने हाल पर गौर करते हुए अल्लाह की इस कायनात में डाली हुई मुसीबत को अपने लिए वाज व नसीहत बना ले और अपनी इस्लाह के लिए उसको बुनियाद और जरिया बना ले। तो इस आयत में भी अल्लाह ताला ने बात कही, इसी तरह से अल्लाह ताला फरमाता है ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس, खुश्की में, तरी में फसाद बरपा हो गया, इंसानों की बुरी करतूत के नतीजे में, इंसानों के गुनाहों के नतीजे में, ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون, ताकि हम उन्हें उनके बाज आमाल का मजा, उसकी सजा चखाएं, ताकि वो अल्लाह ताला की तरफ लौट आए। इस आयत से बात मालूम थी सूरह अर-रूम की आयत नंबर 41 है। इस आयत से बात मालूम होती है कि दुनिया में जो अल्लाह की तरफ से अजाब आता है, उसकी तरफ से परेशानियां मुसीबतें आती हैं, इनका एक खास मकसद होता है, वो ये कि अल्लाह से दूर भागने वाला अल्लाह की तरफ दौड़ने वाला बने, गफलत में सोया हुआ बेदार हो और अपने हाल पर गौर करे, अपनी इस्लाह करे, वो अल्लाह की तरफ पलटे, वो रुजू करे। तो हमको भी अपने हाल पर गौर करना चाहिए कि कहीं हम इंफिरादी सतह पर या इज्तमाही सतह पर अपने माशरे में कहीं हम गफलत की नींद तो सोए हुए नहीं है, अल्लाह से दूर तो नहीं जा रहे हैं, दुनिया में खेल कूद में, तमाशों में और दुनिया की सारी ज़ेब व ज़ीनत में खोए हुए तो नहीं अपने मकसद को भूल कर। तो ये जो हालात हैं इनमें हमको अपने हाल पर गौर करना जरूरी है और अल्लाह की तरफ लौटना जरूरी है, ये पहली चीज है। नंबर दो, इन हालात में परेशान सभी हुए हैं,
गरीब ही नहीं बल्कि अमीर भी, बस ये कि कोई कम परेशान है कोई ज्यादा है। किसी की कंपनी अगर वो मालिक भी है तभी भी वो बंद है परेशान है, जितने वर्कर उसके पास है उनकी तनख्वाह का उसका मसला उसके जहन पर अटका हुआ, उसके उसके सर पर तलवार लटकी हुई कि उनका क्या करें आगे क्या होगा। इसी तरह से सामान उसका यानी बना बनाया रुका हुआ है, तिजारत के लिए नहीं जा पा रहा है, कई लोगों का माल खराब हो गया, एक मजदूर है उसको मजदूरी नहीं मिल रही है, एक आम आदमी है जो रोजाना के लिए भाग दौड़ करके लिए अपने लिए रिस्क का सामान इकट्ठा करता है, उस आदमी के लिए कहीं काम नहीं, वो घर पे हाथ रखे हुए बैठा हुआ है, वो चाहता है कि करें बी बच्चों को खिलाए पिलाए लेकिन उसके पास असबाब नहीं है, वो दूसरों की मदद के ऊपर जी रहा है, हर आदमी इससे परेशान हुआ है। बाज औकात परेशानियों में ईमान वाले के दिल में भी ये सवालात पैदा होते हैं कि अल्लाह ऐसा क्यों कर रहा है, अल्लाह क्यों ये मुसीबत हम पर डाल रहा है। किसी के घर में किसी की मौत हो गई, कोई बीमार हो गया, कोई परेशान है, कोई माशी एतबार से, कोई नफसियाती एतबार से, तो आदमी बाज औकात उसके दिल में इन हालात की वजह से इश्कालात पैदा होते हैं और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की शिकायत जुबान से कर देता है या कम अज कम दिल में उसकी शिकायत पैदा होती है। वो ईमान की वजह से, अदब की वजह से, कुफर का फतवा उस पर लग जाएगा, इसकी वजह से कुछ बोल नहीं पाता है, लेकिन शैतान उसके दिल में वसवसे डालता है और बाज़ औकात वो उन वसवसों के पीछे शैतान की उंगली पकड़ के चलने लग जाता है। इन हालात में अपने दिल को शिकायत से, अल्लाह ताला के फैसलों से, नाराजगी से बचाना चाहिए, अपने आप को अल्लाह की शिकायत से बचाना चाहिए। तो ये दूसरी चीज है जिसको याद रखना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी अजीम बात कही है, आपने फरमाया इन अज़म अल जज़ा मा अज़म अल बला, के बड़ी जजा बड़ी बला के साथ आती है। बहुत बड़ा सवाब आपको चाहिए तो आपको छोटी मोटी नेकी नहीं, बड़ी आजमाइश में आपको डाला जाएगा और उसका अजीम शान अजर आपको मिलेगा। तो अजीम शान अजर पाने के लिए अजीम शान बला भी होती है, उसमें अगर आदमी कामयाब हो जाए तो ऐसी तरक्की कर जाता है कि सालों साल में उसकी तरक्की नहीं थी। इसी तरह से आपने फरमाया इन अल्लाह ताला इदा अहब कौमन इब्तलाहु, अल्लाह ताला का ये मामला है, उसकी ये सुन्नत है कि जब किसी से मोहब्बत करता है तो उनको मुसीबत में मुबतला करता है, किसी शख्स को, किसी कौम को, किसी समाज को अगर उनको पसंद करता है, उनसे मोहब्बत करता है तो उन्हें मुसीबत में मुबतला करता है। और आपने फरमाया फमन रदिया फलहु रिदा वमन सखिता फलहु सुख्त या फलहु सखत, तो जो अल्लाह से राजी हो जाता है अल्लाह ताला भी उससे राजी हो जाता है, और जो अल्लाह ताला से नाराज हो जाता है अल्लाह ताला भी उससे नाराज हो जाता है। इस हदीस को इमाम अत-तिर्मिज़ी और इब्न माजा ने रिवायत की, हदीस हसन दर्जे की है। इस हदीस से बात मालूम होती है, नंबर एक के बड़ा अजर एक इंसान के लिए जब मुसीबत दुनिया में आती है तो उसको देखने के दो तरीके हैं। एक तो ये कि देखिए क्या बड़ी मुसीबत है, क्या अल्लाह ने मुसीबत डाल दी। दूसरा देखने का तरीका उसके लिए है कि देखिए कि ये अल्लाह की तरफ से अजीम शान अजर कमाने का मौका मुझको दिया गया है, मुसीबत आप पे आना ही आना है। एक इंसान दुनिया के किसी भी कोने में बसता हो, किसी भी मुल्क में रहता हो, उस पर मुसीबत आनी आनी किसी न किसी एतबार से। लेकिन बाज लोगों के लिए मुसीबतें तरक्की का जरिया बनती हैं और बाज लोगों के लिए ये मुसीबतें जवाल और अल्लाह से दूरी का जरिया बनती हैं। मुसीबत से आप फरार इख्तियार नहीं कर सकते, लेकिन इस मुसीबत पर सब्र करके अल्लाह ताला से राजी होके उसी मुसीबत को अपने लिए अल्लाह से कुर्ब का जरिया और तरक्की की सीढ़ी और जीना बना सकते हैं। आप मुसीबत से भाग नहीं सकते, लेकिन आप उस मुसीबत में क्या करते हैं यह आपका मुस्तकबल तय करेगा, क्या आप तरक्की करते हैं या जवाल की तरफ जाते हैं। तो इस हदीस में बात बताएगी कि अल्लाह की महबूबियत की अलामत होती है, अल्लाह की मोहब्बत की अलामत होती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जब किसी से मोहब्बत करता है तो उस पर मुसीबत डाल देता है। इसीलिए ताउन के बारे में भी आपने फरमाया कि लोगों के लिए तो अजाब है लेकिन ईमान वालों के लिए अल्लाह की तरफ से रहमत है कि अगर कोई आदमी इस पर सब्र कर ले और अपने ही इलाके में पड़ा रहे और अल्लाह ताला से अजर की उम्मीद रखे तो ये उसके लिए शहादत का अजर दिलाने वाली हो जाती है। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि जो अल्लाह से राजी होता है अल्लाह उससे राजी होता है, जो अल्लाह से नाराज होता है मुसीबत पर अल्लाह उससे नाराज होता है। तो बाज़ औक़ात मुसीबत में इंसान अल्लाह की शिकायत करके अल्लाह को राजी करता है,
क्या मुसीबत में शिकायत मुसीबत को दूर करती है? नहीं, मुसीबत शिकायत दूर नहीं होती है, लेकिन अल्लाह से दूर इंसान को कर देती है। शिकायत एक इंसान से मुसीबत को दूर नहीं करती है, लेकिन उस इंसान को अल्लाह से दूर कर देती है। तो इन हालात में दूसरा करने का काम यह है कि हम अल्लाह से राजी रहें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसलों पर हम राजी रहें, शिकायत न करें। क्या अल्लाह ने हमको गरीब कर दिया, क्या अल्लाह ताला ने तंगी डाल दी, क्या अल्लाह ताला ने हमको बीमार कर दिया, क्या अल्लाह ने ऐसा कर दिया, सारी दुनिया पर अल्लाह डाल, शिकायत न करें। अल्लाह ताला का कोई फैसला हिकमत से खाली नहीं होता है। अल्लाह ताला जानता है, वल्लाहु यालमु अंतुम ला तालमून, अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। तो बाज़ औक़ात किसी चीज़ में क्या खैर का पहलू है हम नहीं जानते, ये अल्लाह जानता है। लिहाजा मोमिन चाहे उसको मालूम हो या ना मालूम हो, अल्लाह ताला की क्या मसलहत है, क्या हिकमत है, अल्लाह ताला के फैसलों पर वो हमेशा राजी रहता है। ये दूसरा सबक हमको याद रख, अल्लाह ताला पर तवक्कुल। बुरे हालात में एक एतबार से माजी के एतबार से शिकायत पैदा होती है, और मुस्तकबल के एतबार से, फ्यूचर के एतबार से डर और खौफ पैदा हो जाता है। आज कितनों को देखिए आप, घबराए हुए हैं, एकदम डरे हुए हैं, मालूम नहीं क्या हो जाएगा, अगर मुझको कोरोना हो गया, मुझको COVID-19 हो गया तो मेरा क्या हो जाएगा, डरे हुए सहमे हुए एकदम। कुछ लोग हैं परेशान हैं कि अब जब बिजनेस वापस से जिंदगी अपनी तरतीब पर मामूल पर आएगी, मालूम नहीं हमारा बिजनेस क्या होगा, हम तरक्की करेंगे जवाल की तरफ जाएंगे, फ्यूचर बिल्कुल तारीख दिखाई दे रहा है, हमारी जिंदगी एकदम बर्बाद आगे दिखाई दे रही है, सब खत्म हो गया। कितने लोग इस तरह से डरे हुए सहमे हुए हैं, परेशान है, फिक्रमंद है, रातों की नींद खराब है। बिला शुबा इंसान इंसान है, वो पत्थर और मिट्टी नहीं है, हालात का उस पर असर पड़ेगा। बुरे हालात इंसान को मुतासिर करते हैं, गम और फिक्र इंसान के साथ जुड़ा हुआ है, दुनिया से दुनिया में इससे नजात नहीं है, जन्नत में इससे नजात। وقال الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن, ये जन्नत है जहां पर गम नहीं होगा। لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, ये मौत के वक्त है, आखिरत में जाते वक्त है, आखिरत में, दुनिया में खौफ और फिक्र और गम इंसान के साथ जुड़ा हुआ है, उससे नजात नहीं। लेकिन खौफ ऐसा आदमी को लिपट जाए कि आदमी बदहवास हो जाए, वो खौफ और मुसीबत के असबाब और परेशानियों में इतना खो जाए कि मुसीबतों के हटाने वाले को भूल जाए, मुसीबतों के डालने वाले को भूल जाए, ये मोमिन की शान नहीं है। मोमिन हर हाल में अल्लाह को याद रखता है, उसे मालूम होता है कि मुसीबत आती भी अल्लाह की तरफ से है और हटाता भी उसको अल्लाह ही है, और अल्लाह जिस पर मुसीबत डाले अल्लाह के सिवा उसको कोई हटा नहीं सकता। और अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर किसी पर किसी की हिफाजत करना चाहे, किसी के लिए हिफाजत का इरादा करें, सारी दुनिया मिलके, सारी कायनात मिलके, सारी मखलूकात मिलके भी, सारी कोरोना मिलके उसको हलाक नहीं कर सकते, सारे वायरस मिलके उसको तबाह नहीं कर सकते, जरा भी बीमार खांसी सर्दी भी नहीं होगी उसको, अगर अल्लाह ताला बचाना चाहे। एहतियात अपनी जगह है, लेकिन ईमान उससे ऊपर है। आदमी एहतियात के नाम पर और आदमी यानी असबाब के नाम पर एक आदमी अल्लाह को नहीं भूले, अपने ईमान को बालाए ताक ना रखे, वो इस बात को याद रखे कि मुसीबतों का डालने वाला अल्लाह, अल्लाह चाहेगा तो मुसीबत पहुंचे। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतब अल्लाह लना हुवा मौलाना व अला अल्लाह फलयतवक्कलिल मुमिनून, सूरह अत्तौबा आयत नंबर 51। अल्लाह ने फरमाया, ऐ नबी आप कहिए, लन युसीबना इल्ला मा कतब अल्लाह लना, हमको कोई मुसीबत नहीं पहुंचने की सिवाय उसके जिसे अल्लाह ने हम पर लिख दिया है। वह मौलाना, वह हमारा कारसाज है, वह हमारा निगेबान है। वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून, और ईमान वालों को चाहिए कि वह अल्लाह ताला ही पर तवक्कुल करें। बिलाशुबा एहतियात हमको करना चाहिए इन हालात में भी और आम हालात में भी। तवक्कुल का ये मतलब नहीं कि आप ट्रेडिंग छोड़ दें और आंखें बंद करके कहें अगर मुसीबत आने वाली होगी, एक्सीडेंट होने वाला होगा तो हो जाएगा, नहीं तो नहीं होगा, अल्लाह मेरा मुहाफिज है, ये नादानी बेवकूफ़ी है। असबाब का इख्तियार करना ये भी दीन का एक हिस्सा है, समझदारी और अक्लमंदी का हिस्सा है। लेकिन ये कि एक इंसान इतना घबरा जाए कि उसे ऐसा लगे कि अब कुछ हो ही नहीं सकता है, मेरी माश बर्बाद हो जाएगी, मेरी सेहत के लिए ख़तरा हो गया है और मेरे सारे मसाइल बिगड़ गए हैं, अब मालूम नहीं आगे क्या होगा, इतना डर जाए कि अल्लाह को भूल जाए,
अल्लाह को भूलना नहीं चाहिए, अल्लाह को भूलना नहीं चाहिए। एक इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर तवक्कुल करें, अल्लाह पर भरोसा करें। तो ये बात याद रखनी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लो अन्नकुम कुंतुम तवक्कलून अला अल्लाह हक तवक्कुलिही लरुज़िक्तुम कमा युर्ज़क़ु अत्तैर तग़दु ख़िमासन व तरूहु बिताना। इमाम अहमद तिर्मिज़ी इब्ने माजा हाकिम ने रिवायत किया है और ये हदीस सही है। आपने फरमाया अल्लाह पर तवक्कुल करो, जैसे कि उस पर तवक्कुल करने का, उस पर भरोसा करने का हक है, जैसा कि अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। अगर ऐसा भरोसा करो, तवक्कुल का हक अदा करो, तो तुम्हें वैसे रिस्क दिया जाएगा जैसे परिंदों को रिस्क दिया जाता है। तग़दु ख़िमासन व तरूहु बिताना, सुबह सवेरे भूखे पेट अपने घोंसलों से निकलते हैं रिस्क की तलाश में और शाम को सैर होकर लौटते हैं। अल्लाह उनको रिस्क देता है, वो अपने पास संभाल के नहीं रखते हैं, बैंक बैलेंस उनका नहीं होता है, तिजोरियां उनके पास नहीं होती हैं, बड़े बड़े गोडाउन उनके नहीं होते हैं, उनके हर दिन का डेली बेसिस पर उनको रिस्क मिलता है, अल्लाह उनको देता है। और एक चिड़िया दुनिया में है, एक परिंदा है, एक मछली है, एक रेंगने वाला, एक चलने वाला जानवर है, कितने चौपाए, कितने जानदार है, छोटे बड़े, सब का रिस्क अल्लाह उनको देता है। उनको जब देता है तो हमको क्यों नहीं देगा? मोमिन का एतमाद अल्लाह पर होना चाहिए, अल्लाह पर उसको भरोसा होना चाहिए। ये तीसरी बात है, इसको याद रखें। नंबर चार, सोशल मीडिया की मुसीबत से बचें और अपने वक्त को बर्बाद ना करें। कुछ काम नहीं है, शोहर भी घर पे, बीवी तो घर पे ही है, अब सुबह से शाम तक पलंग पे लेटा हुआ है और मोबाइल फोन उसके हाथ में है, कभी यूट्यूब की वादियों में है, तो कभी फेसबुक के मैखाने में है, तो कभी कहीं और, दिन भर यही चलता रहता है। खाने का वक्त हो गया, चलो खाना खा लो, हाँ नमाज पढ़ ली जल्दी जल्दी फिर वापस आके बैठ गए। सुबह से शाम तक इस पर आदमी वक्त ज़ाया करता है, कहीं मॉब लिंचिंग हो रही है, कहीं कोविड के पेशेंट का हाल देख रहा है कि कैसा तड़प रहा है, कोई आदमी देख रहा है सियासी हालात पर कुछ तबसरे देख रहा है, टीवी डिबेट देख रहा है, फजूल एक दूसरे को गाली गलोच, चीख पुकार, शोर शराबा, इसी में अपना पूरा दिन, सुबह अरे इतना वक्त होगा मालूम ही नहीं पड़ा। फिर उसके बाद आदमी पूरा वक्त दिन भर, जो लोग आज घर पे बैठे हुए उनके बारे में खास तौर से कह रहा हूँ, कुछ लोग तो चलो काम काज में लग भी गए हैं कुछ इलाकों में, लेकिन बहुत सारे इलाके ऐसे हैं कि आज भी मुसलमान घर पे बैठा हुआ है, बीवी उसी मसरूफ है, खाना वाना हो गया अब उसके बाद में चलो शुरू, गोया कि वाकई ये ऐसा मशगला है जिस पर यानी अमल न करने की वजह से आखिरत में मुतालबा होगा कि तुमने फेसबुक क्यों चेक नहीं किया, तुमने यूट्यूब क्यों नहीं देखा, सब्सक्राइब क्यों नहीं किया तुमने, आखिरत में गोया की पूछ होगी। जैसी बेल की आवाज आ गई, वो बोलते भी हैं बेल आइकन दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए, क्यों? ताकि जैसी आपका आवाज आए फौरन आप अल्लाह के हुक्म की तरह उठ के देखें क्या हुक्म है मेरे आका का। आज हम ये गुलाम हो गए मोबाइल फोन के, तो अपने वक्त को इसमें जाया ना करें। आपने आज से 100 साल 50 साल पहले लोगों ने तस्वूर भी नहीं किया होगा कि एक आदमी अपनी जरूरत के लिए पैसे खर्च करके एक चीज लाए और वो चीज उसकी मालिक बन जाए और ये उसका गुलाम बन जाए। आज मोबाइल हमारा मालिक है और हम उसके गुलाम बन चुके हैं। वो एक आवाज दे हम लोग फौरन पलट के देखते हैं, बल्कि दूसरे की बेल आइकन, दूसरे का नोटिफिकेशन आया तो हम अपने मोबाइल में चेक करते हैं तो मेरा तो नहीं आया। ये हाल हमारा हो गया है। अपने वक्त को सही इस्तेमाल करें। ठीक है, मोबाइल फोन इस्तेमाल करना गलत नहीं, यूट्यूब फेसबुक ये हराम नहीं, गलत नहीं, कबीरा या मासियत नहीं, लेकिन आप अपने दायरे में रहकर उससे फायदा उठाएं, आप उतना उससे काम जितनी जरूरत उलमा कि आप अपना वक्त कि आपके पास वक्त है। कई लोग ऐसे हैं जो कहते थे वक्त ही नहीं मिलता, बैठा हुआ घर में किताबें इतनी सारी जो आज तक तूने नहीं पढ़ी और तमन्नाएं जाहिर करता था, काश के वक्त मिल जाए तो मैं किताब पढ़ूंगा, काश के मैं अरबी सीखूं, तजवीद सीखूं, कुरान इतना पढ़ूं, फला किताब है सालों से नहीं पढ़ी है, चाहत है और रहीकुल मक्तूम पढ़ूं, तफसीर की किताब पढ़ूं, आसमान बयान पढ़ूं, फला किताब पढ़ूं, हदीस की रियाद उस सालीन पढ़ूं, बुखारी मुस्लिम,
जितनी सारी किताबें हैं अकीदे पे किताबें हैं, किताब तौहीद है, उसकी शरह है इतनी बड़ी, ये पढ़ना है मुझको, वक्त नहीं मिलता। आज आपके पास वक्त है, आप पढ़िए, वक्त निकालिए। आप फेसबुक पे आप लंबे लंबे मैसेज पढ़ रहे हैं, जोक्स पढ़ रहे हैं आप उसके ऊपर बैठ के, आप बड़े बड़े वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, एक हो गया तो दूसरा आपके लिए सजेशन आ जा रहा है, आप ठीक है ये भी लाओ, जो ऐसा वो परोस रहा है आप वैसे खाते जा रहे हैं। रूहानी ग़िज़ा आपको गलत मिल रही है, आपके जहन आपका जहन खराब हो रहा है, आप इसके पीछे दौड़ रहे हैं, बचें इनसे, अपने वक्त को सही इस्तेमाल करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नेमत वल फराग, दो नेमतें हैं। बहुत से लोगों का हाल ये है कि वो इन दो नेमतों के बारे में धोखे में है। अस्सेहत वल फराग, ये दो चीजें क्या हैं? सेहतमंदी और फरागत, फ्री टाइम और हेल्थ, ये दो चीजें ऐसी बड़ी नेमत है। बोलो बिजी बिजी, खूब कमाना है, मेरे ख्वाब पूरे करने हैं, तरक्की के पहाड़ पर मुझको चोटी पर पहुंचना है, वक्त नहीं होता है जब सेहत होती है। रिटायर हो जाता है, वक्त होता है लेकिन सेहत नहीं होती है। दोनों चीजें जमा होना बड़ा मुश्किल है। तो एक इंसान को अगर अल्लाह ने सेहत भी दी है और उसको फुर्सत भी दी है, फरागत भी दी है, अब वो इस कीमती मौके को जिसमें दो बड़ी चीजें जिनका जमा होना बड़ा मुश्किल होता है जमा हो गई है, अब इसको कचरे में इस्तेमाल करें, फजूलियात में इस्तेमाल करें, ऐसी चीज में ना जिसमें दुनिया का फायदा ना आखरत का, इसमें आदमी इसको लगाए, इससे ज्यादा नादान कौन होगा, इससे ज्यादा बेवकूफ और अहमक आदमी कौन होगा जिसने सबसे कीमती चीज को सबसे बेकीमत चीज में खर्च किया। एक आदमी है लाखों रुपए दे के कचरा अगर खरीद के लाए, आप क्या कहेंगे? अकलमंद है? बस रास्तों पे पड़ा हुआ कागज जितने भी थे, फेंका हुआ कचरा था, उसने पैसे देके सारा जमा करके ट्रक में भर के या बड़ी बड़ी गाड़ियों में भर के अपने गोडाउन में ला के रख दिया, क्या कहेंगे आप इसको? अकलमंद है ये? फिर तूने पैसा दिया जो कीमती है और ये कचरा उठा के ले आया। यही काम करते हैं जब अपनी सेहत और फरागत के औकात में हम ऐसे काम करते हैं जिनका ना दुनिया में फायदा ना आखरत में। बाज़ औक़ात किसी चीज़ में फायदा दिखाई देता है लेकिन वो फायदा बहुत थोड़ा होता है, उसको थोड़े वक्त के लिए करना चाहिए, नहीं है कि मुस्तकिल अपनी जिंदगी का मशगला उसको बना के रखें। आप कुरान पढ़िए, जिक्र कीजिए, तिलावत कीजिए, आप बहुत सारे काम कर सकते हैं, इल्म हासिल कर सकते हैं, अपने काम वक्त को सही कामों में खर्च करें, ये भी याद रखने की चीज़ है। इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह पिछली हदीस जो है मैंने जो जिक्र की है इमाम बुखारी ने उसको रिवायत किया है, इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इदाअतुल वक्त अशद्द मिन अल मौत, वक्त ज़ाय करना मौत से ज्यादा सख्त है, मौत से भी भयानक है कि आदमी वक्त ज़ाय करे। वाकई मौत आदमी का कैसे फरमाते हैं لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الدار عن الله والدار الآخرة اور والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها, कहते हैं वक्त का ज़ाय करना, वक्त का बर्बाद करना ये मौत से ज्यादा भयानक है, इसलिए कि मौत तुझको, वक्त का ज़ाय करना तुझको अल्लाह और आखिरत से काट देता है, दूर कर देता है, मुनक़ कर देता है, अल्लाह से दूर कर देता वक्त ज़ाय करना, आखिरत के ऊंचे मकामात से जन्नत से दूर कर देता वक्त का ज़ाय करना। और मौत क्या है? मौत तो बस तेरे रिश्तेदारों से तुझको काट देती है, दुनिया की नेमतों से काट देती है, बल्कि अगर दीनदार आदमी है तो फिर वो खल्क से काट के उसको खालिक से जोड़ देती है, या अय्यतुह नफ्सुल मुतमईना, वो मखलूक से उसको काट के रब्बुल आलमीन की तरफ ले जाती है, और वो दुनिया घटिया दुनिया सड़ी हुई दुनिया से उसको निकाल के आखिरत की आला नेमतों की तरफ उसको ले जाती है। तो अगर वाकई आदमी दीनदार है तो मौत तो उसके लिए खैर का जरिया बन जाती है, मौत भयानक नहीं है, लेकिन वक्त का ज़ाय करना, मिली हुई जिंदगी का ज़ाय करना, आखिरत की कामयाबी के लिए मिले हुए एक पहले और आखिरी मौके का ज़ाय करना, ये ज्यादा भयानक है, ये ज्यादा भयानक है। तो इंसान के लिए जरूरी है कि वो अपने वक्त को बर्बाद ना करें बल्कि अपने वक्त को सही इस्तेमाल करें। इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने अल-फ़वाइद में बात कही है, उनकी किताब अल-फ़वाइद उसमें बात कही है। नंबर पांच, इबादात का अहतमाम। मैं इख्तिसार से बता रहा हूँ क्योंकि वक्त हमारा खत्म हो रहा है। इबादात का अहतमाम करें, वक्त सही इस्तेमाल करें में सबसे अहम चीज क्या है? वो मकसद जिसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बंदे को पैदा किया है, इंसान को पैदा किया है। वमा खलक़्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून,
ये हमारा मकसद है, अपने कल्ब से, अपनी अपनी जुबान से और अपने बदन से हम अपने औकात को अल्लाह की इबादत में सर्फ करें। कभी अल्लाह की याद में हो, दिल से अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में और आखिरत के बारे में, अपनी ज़िंदगी के मकसद के बारे में, खैर के बारे में, कुरान और सुन्नत में गौर करने में आदमी लगा हो, जुबान से अल्लाह का जिक्र कर रहा हो, तस्बीह और तहमीद कर रहा हो, लोगों से खैर की बात कर रहा हो, लोगों को दीन सिखा रहा हो और अपने बदन से नेक अमाल कर रहा हो, रुकू में, सुजूद में और अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम की तामील में अपने औकात को सर्फ कर रहा हो, लोगों के ताउन में सर्फ कर रहा हो अपने औकात को, अपने बदन को खैर में लगा रहा हो, अपने वजूद को खैर में सर्फ कर रहा हो, वैसे भी पिघल के ख़त्म होने वाला है, खैर में इसको लगाना इसके लिए बका का जरिया है आखिरत के दबार से। तो पांचवी चीज जो है इबादत का अहतमाम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लो अन रजुलन यखिरु अला वजहिही मिन यौम वुलिदा इला यौम यमूत हरमन फी मर्दातिल्लाहि अज़्ज़ा वजल लहक़रहु यौम अल-क़ियामा। इमाम अत-तबरानी ने अल-कबीर में इसको रिवायत किया है और सही तरगीब में शेख अल-अल्बानी ने कहा कि ये हदीस सही है, सही ले गई रही है। क्या हदीस है? आप फरमाते हैं, एक आदमी, अगर एक शख्स जिस दिन वो पैदा हुआ उस दिन से लेकर बूढ़ा हो के मरने की उम्र तक, मरने के दिन तक, पैदाइश से लेके वो मरने तक यखा की इबादत में जमीन पर पड़ा रहे, सज्जे में पड़ा रहे, अल्लाह की इबादत में वो जमीन पर पड़ा रहे, मुंह के बल जमीन पर पड़ा रहे, तो कयामत के दिन वो जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के इनामात को देखेगा तो उसको लगेगा कि मैंने जो किया वो कुछ भी नहीं था। लहक़रहु यौम अल-क़ियामा, कयामत के दिन इतना बड़ा अमल भी उसको कुछ नहीं है ऐसा लगेगा। इस ताल्लुक से मोहम्मद इब्न अबी उमैरा कहते हैं, वलवद अन्नहु युरद्दु इला दुनिया कैमा यज़्दाद मिन अल-अज्र वस-सवाब। कहते हैं कि वो उस वक्त तमन्ना करेगा, यानी उसको लगेगा ये कुछ भी नहीं है, मैंने अपनी जिंदगी बर्बाद कर दी, मैंने जाया कर दिया, मैंने वाकई कुछ भी नहीं किया, जितना करना चाहिए था मैंने नहीं किया। और वो तमन्ना करेगा, वो तमन्ना करेगा कि काश मुझे दुनिया में वापस भेज दिया जाता ताकि मैं ज्यादा अमल करता, ज्यादा इबादत करता, ताकि ज्यादा अजर मुझको मिलता। आखिरत में जब देखेगा वाकई अल्लाह रब्बुल आलमीन कितना हकदार है बंदे की इबादत का, उसे एहसास होगा कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया, अल्लाह तो इससे ज्यादा का हकदार है। आखिरत में जब वो देखेगा कि अल्लाह के पास इनाम कितना बड़ा है, उसका अपना तसव्वुर था कि अल्लाह मुझको ये देगा, लेकिन वाकई जब देखेगा कि अता अल्लाह की तरफ से क्या है, तो उसे लगेगा कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया, मुझको तो ज्यादा करना चाहिए था, मैंने वाकई हक अदा नहीं किया अल्लाह की इबादत का। और वो चाहेगा कि वापस एक बार दुनिया में भेज दिया जाता ताकि मैं और ज्यादा अमल करके आता। लहक़रहु यौम अल-क़ियामा। तो आज हम क्या कर रहे हैं? हमारी नमाजों का हाल क्या है? हमारी तिलावत का हाल क्या है? हमारी इबादत, हमारे जिक्र और जितने भी अमाल हम करते हैं उन पर गौर करें, वाकई उनको अच्छे से अदा करें, इखलास से अदा करें, सुन्नत के मुताबिक अदा करें, खुशबू से अदा करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन की याद के साथ अमाल को अदा करें, इसलिए कि ये भी जरूरी, अल्लाह की याद के बगैर अमाल बेजान है, बेरूह है। इसलिए ये सारी चीज़ें करना ज़रूरी कि अल्लाह की महब्बत, उसकी उसके खौफ और उसकी ताज़ीम के साथ अल्लाह की इबादत करना, इबादत को रस्म नहीं बनाना बल्कि इबादत को वाकई कैफियत के साथ अदा करना, ये भी ज़रूरी है। तो इन अवकात में अब हमारे पास बहुत वक्त है, हम इबादत अल्लाह की करें, उसका हक अदा करें। नंबर छः, फजूल खर्ची से बचें, ये भी याद रखने की चीज़ है। आगे हालात कैसे आएंगे हमको नहीं मालूम, आगे हालात कैसे आएंगे हमको नहीं मालूम, फजूल खर्ची यहाँ वहाँ सब कर रहा है, घर में बैठा है और वक्त भी बर्बाद कर रहा है और पैसा भी बर्बाद कर रहा है, नहीं, खास तौर से वो जिसके पास माल है, अपने वक्त को सोच समझ के खैर में खर्च करें। हाँ, खैर में खर्च करना फजूल खर्ची नहीं है, हाँ, लेकिन ये है कि एक का हक जाया करके दूसरे को देना, ये फजूल खर्ची है। ऐसी चीज में खर्च करना जिससे ज्यादा जरूरी दूसरी चीज थी, ये फजूल खर्ची है।
कि फर्ज में जहां खर्च करना था उसमें खर्च ना करें, लेकिन अपनी तरफ से ऐसी चीज में खर्च करें जिसके खर्च करने पर कोई न फायदा है ना उसके अंदर उसके लिए कोई अल्लाह की तरफ से सवाब का कोई वादा है, ऐसी चीजों में खर्च करना ये फजूल खर्ची है। तो अपने माल को सही इस्तेमाल करें, जाय ना करें, बचा के रखें, हो सकता है कल काम आए। हाँ, हकदारों से ना बचाए, लेकिन अपने माल को गैर जरूरी चीजों में खर्च ना करें, संभाले, किफायत शारी से, थोड़े में काम चलता है चला ले। आज कितने घरों में आप देखिए खाना बनता है वो खाना जाय हो जाता है। कई ऐसे लोग हैं जिनके पास खाने के लिए नहीं, कई ऐसे लोग मर गए इन दिनों में, कई ऐसे लोग मर गए इन दिनों में रास्तों पर, सड़कों पर चलते चलते, हिंदुस्तान में आप देखिए रास्तों पर चलते चलते खाने के लिए कोई एक बिस्किट का पैकेट भी दे दे उसको अगर, तो बहुत बड़ा एहसान, जिंदगी भर शायद उसको याद रखे, वो दिन याद रखे जब उसने इस तरह से भूख के वक्त में उसको दिया था। ऐसे भी लोग दुनिया में, ऐसे हालात से लोग गुजर रहे हैं, कई लोग भूखे मर गए उनको नहीं मिला खाने के लिए, कई कई दिनों से भूखे थे, किसी ने दे दिया एक बिस्किट का पैकेट उसको दे दिया, वो लेके खाते वक्त रोने लग गया, खा रहा है और रो रहा है, खा रहा है रो रहा है, उसको एहसास हुआ कि ये नहीं मिलता, कितनी ये छोटी चीज समझता था मैं लेकिन कितनी बड़ी चीज है, एक लुकमा भी मेरे लिए कितनी बड़ी नेमत है। हमारे घरों में आप देखिए खाने बन रहे हैं, खाना जो है कूड़े में चला जा रहा है, हमको कोई एहसास नहीं। जाया ना करें, नेमतों को जाया ना करें, नेमतों की कदर करें, पैसों की कदर करें, उनको इस्तेमाल खैर में करें, जितनी जरूरत है उतना करें, किफायत शारी का एहतमाम करें, बीवी शोहर को मुसीबत में न डाले, अपनी ख्वाहिशात अपनी चाहतें नहीं, शोहर भी फैमिली की वजह से उनको खुश रखने के लिए कम से कम कुछ दे देंगे तो परेशान तो नहीं करेगी, बाद शोहर ऐसे भी होते हैं उसको एक के बाद उसकी चाहते पूरी कर रहा है, क्यों? इसलिए कि ये मुसीबत है, अगर उसको न दें तो जैसे बच्चा रोता है अगर उसको कुछ ना मिले, वैसे बीवियों का भी बाज़ औक़ात हाल होता है, शोहर भी ऐसा करता है, ये बिगाड़ रहा है उसको, उसको दुनियादार बना रहा है, उसको दीनदार बना है। तो अपने माल को ज़ाय ना करें, उसको संभालें, हो सकता है कल हालात बुरे आए उस वक्त में ये संभाला हुआ काम आएगा। अल्लाह ताला फरमाता है वला तुबद्दिर तब्दीरा इन المبذرين كانوا اخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ने फरमाया कि फजूल खर्ची मत कर, माल को गलत राहों में लुटा मत, फजूल खर्ची मत कर, क्यों? इसलिए कि फजूल खर्ची करने वाले, तबदीर करने वाले ये शैतान के भाई हैं और शैतान तेरे रब का बड़ा नाशुकरा है। अल्लाह की नेमत को जाय करना नाशुकरी है, अल्लाह की नेमत को उसके मसरफ में खर्च करने के बजाय उसको बर्बाद कर देना ये भी नाशुकरी है। अल्लाह की नेमत का हक ये है कि उसको उस चीज में इस्तेमाल किया जाए जिसमें अल्लाह की रज़ा हो, अल्लाह जिससे राजी होता है, अपने मातहतों के हुकूक अदा करने में और इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन की इशाअत में, खैर के कामों में, लोगों के ताउन में, ये नहीं कि आदमी यूं ही बेवजह उसको लुटाता रहे और जाय करता रहे। तो ये भी याद रखें, अपने माल को बर्बाद न करें। नंबर 7, घर वालों से अच्छा सलूक करें। बहुत से घरों में बीवी दुआ कर रही कि अल्लाह जल्दी से इस कोरोना का मसला हल कर दे ताकि ये वापस से जॉब पे चला जाए, और शोहर भी दुआ कर रहा है अल्लाह जल्दी से इसका मसला हल कर दे ताकि इससे मेरी जान छूटे। बहुत सारे घरों में ये भी हाल है कि ना बीवी चाह रही कि शोहर घर पे रहे, ना शोहर चाह रहा है कि मैं घर पे रहूं, एक दूसरे से नजात चाह रहे हैं। हमारे घरों का हाल ऐसा नहीं होना चाहिए, हमारे घरों में एक दूसरे से मोहब्बत का माहौल होना चाहिए। बाज़ वक़्त आदमी टेंशन में है, आगे क्या होगा मालूम नहीं, न्यूज देख रहा है सुबह से शाम तक, अब वो देख देख के मोबाइल तो गर्म हो ही रहा है, उसका दिमाग भी गर्म हो रहा है, अब बच्चा करिए कुछ बात करना चाह रही है उसको भी झिड़क दिया डांट डपट, कभी बीवी का मसला चल रहा है कि बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, घर में पड़े हुए, सता सता की जान हराम कर दी उसकी, जीना हराम कर दिया उसका, हैरान कर दिया उसको, अब वो शोहर पे गुस्सा निकाल रही, आप मेरे हवाले कर देते खुद तो संभालते नहीं, दिन भर मोबाइल ये बैठे रहते हैं, आपस में झगड़े हो रहे हैं, शोहर बीवी को दोष दे रहा है, बीवी शोहर को दोष दे रही है, और बच्चे दोनों को देख रहे हैं भाई दोनों में सही कौन है, तो ये जो माहौल घरों का, बाज घरों में माहौल है,
गलत बात है, सही नहीं है। मुसलमान का घर उल्फत व महबत वाला, सब्र वाला होता है, एक दूसरे पर रहम करम करने वाला मामला उनके घरों में होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अनस रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहीमन बिल इयाल, अल्लाह के रहीम थे अपने इयाल के साथ, अपने अहलो इयाल के साथ, अपने घर वालों के साथ, मातहतों के साथ आप बड़े रहम करम का मामला करने वाले थे, आप रहमतुल आलमीन थे। हम उम्मती हैं तो कुछ तो हिस्सा इसका हमको भी मिलना चाहिए कि हम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में, आपकी इक्तिदा में रहमत वाले बने हैं। इसलिए कि हमको हदीस में क्या बताया गया है, इरहमु मन फिल अर्द, इरहमु मन फिल अर्द, इरहमुकुम मन फिस समा, तुम जमीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। आदमी सारी दुनिया में रहम करे, अपने घर वालों पर रहम ना करे, ये अफसोस की चीज है, बल्कि शुरुआत यहाँ से होना चाहिए। ज्यादा हकदार घर वाले हैं, तो खास तौर से घर का जो बड़ा है, मसलन शौहर है, वो घर में चिड़चिड़ेपन वाला ना हो, और कोई भी उससे कहे तो दुहाई देने लगे, मालूम नहीं हालात कैसे चल रहे हैं, मैं कितना टेंशन में, तुम समझ नहीं रहे हो मेरे हालात। हाँ भाई, एक दिन दो दिन ठीक है, आप 24 घंटे ऐसी बने रहें, महीना भर आप ऐसे रहें, ठीक नहीं, ठीक नहीं है। आपको देखकर आपके घर वाले यही सीखेंगे, आपकी फैमिली, आपके बच्चे क्या सीखेंगे कि हाँ टेंशन के हालात में ऐसा करना पड़ता है, क्योंकि वालिद साहब की सुन्नत ये है, वो आपसे यही सीखेंगे। आपसे अगर वो ये सीखते हैं कि ऐसे हालात में भी हमारे वालिद साहब कैसे सब्र वाले, कैसी शफकत वाले, कैसी नरमी वाले थे, कि हमसे मोहब्बत का सलूक कर रहे हैं, हमारी गलतियों पर हमको डांट भी रहे हैं, लेकिन शफकत के साथ समझा रहे हैं, हमको सिखा रहे हैं। माँ बाप का हमारे देखो सलूक आपस में कैसा है, वो हालात घर में खाने के लिए ठीक से नहीं है, लेकिन दोनों की पेशानी पर शिकन तक नहीं है, एक दूसरे के साथ कैसा मोहब्बत सा जंग वाला ना बनाने, कि एकदम सिविल वॉर शुरू के घरों में मोहब्बत और रहम का ताल्लुक रखें। अल्लाह ताला जब किसी घर वालों के ऊपर उनके लिए खैर का इरादा करता है, तो उन उन घर वालों में, उनके दिलों में नरमी को डाल देता है, उस घर में नरमी का माहौल, रिफ्क का माहौल, शफकत और नरमी का माहौल पैदा कर देता है। एक दूसरे के लिए वो नर्म हो जाते हैं, सख्ती नहीं, चिड़चिड़ापन नहीं, गुस्सा नहीं, डांट डपट नहीं, एक दूसरे के साथ झगड़े फसाद नहीं, बल्कि एक दूसरे के साथ नरमी का सलूक करते हैं। इस हदीस को इमाम अहमद ने और इसी तरह से दीगर मुहद्दिसीन ने इसको रिवायत किया, यह हदीस सही है, तो ये भी याद रखने की चीज है। नंबर आठ, न सिर्फ ये कि उनके साथ शफकत और मोहब्बत का सलूक करें, बल्कि घर वालों के साथ उनकी तरबियत का भी एहतमाम करें। महीना चला गया, ना बच्चों को दीन सिखाया, ना कुछ, दो दो तीन तीन महीने गुजर गए, उनकी सूरह फातिहा ठीक है कि नहीं, वो उनको सहाबा का तारुफ है कि नहीं, कुरान का तारुफ है कि नहीं, हदीस का तारुफ है कि नहीं, रसूल को पहचानते कि नहीं, शरी अहकाम मालूम है कि नहीं, वजू तहारत मालूम है कि नहीं उनको। अगर आप ये नहीं सिखा रहे हैं, जबकि आपके पास मौका है, तो मौका जब छीन जाएगा तो क्या करेंगे आप? बीवी शोहर पर जिम्मेदारी डाले, शोहर बीवी पर डाल दे, ये सही नहीं है, बल्कि दोनों की जिम्मेदारी है, दोनों की जिम्मेदारी है, बीवी की भी है, शोहर की भी है। मर्द घर पर कवाम है, घर के ऊपर वो जिम्मेदार है, उससे पूछा जाएगा, वो राय अपने घर वालों का। और इसी तरह से औरत भी, आपने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम में से हर एक राई है, सरपरस्त है, जिम्मेदार है, उससे उसके मातहतों के बारे में पूछा जाएगा। घर में देखे, घर में दीन का माहौल बनाया है, किसी वक्त में बच्चों को साथ में लेके उनको कुरान की कोई आयत बताए, उसको समझाए, अगर आपको नहीं आता है आप किसी आलिम का लेक्चर उनको सुनाओ, देखो बेटा सुनो इसको, बैठो हम, मैं भी सुन रहा हूँ तुम भी सुनो, दीन की अजमत आपको देख के वो सीखेंगे, आप जैसा करोगे वैसा वो करेंगे, क्योंकि आप उनके सामने हो, उनके सामने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा नहीं है, उनके सामने आप हो, आप अल्लाह के रसूल की बात की कितनी ताजीम करते हो, आप सहाबा को कितना अपनी जिंदगी में अहमियत देते हो, आप कुरान की बात को कितनी अहमियत देते हो, वो आपको देख के सीखेंगे, और आप उनके सामने इन चीजों का कितना तस्करा करते हो, या सुबह शाम यही बोलते हो, देखो मैं पैसा कैसा कैसा करके पैसा ला रहा हूँ तुम्हारे लिए, कैसा अनाज तुम्हारे लिए ला रहा हूँ, कैसा मैं रह रहा हूँ घर के अंदर, आप अपनी तारीफ करेंगे, अल्लाह की भी करेंगे, आप अपनी फजाइल बयान करेंगे या रसूल का भी तारुफ उनको कराएंगे, आप अपनी कुर्बानियों का तस्करा करोगे अपनी औलाद के लिए,
या फिर सहाबा की कुर्बानियों का भी तस्किरा करोगे इस पूरी उम्मत के लिए। ये भी देखने की चीज है कि हम अपने घर में क्या जहन बना रहे हैं। तो घर में दीन का तस्किरा हो, अगर आप नहीं बता सकते, आप दीन की बात नहीं कर सकते, ठीक है, आपके पास इल्म नहीं। आज ऐसा दौर है कि आप यूट्यूब पे कितने सारे लेक्चर्स है उलमा के, वेबसाइट कई ऐसे हैं। हाँ, ये नहीं कि अल्लम गल्लम आप कहीं भी चले जाएं, एक डाली से दूसरी और दूसरी से तीसरी, फिर आप कहीं निकल जाए, आपको मालूम नहीं कहाँ से आया था। काबिल एतमाद अहले इल्म की खिताबात आप अपनी औलाद को, अपनी बीवी को, अपने घर वालों को सुनाएं, आप खुद भी सुनें, उनको भी सुनाएं, उसको सीखें, उनको सिखाएं, या घर का माहौल होना चाहिए। इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, एक शख्स से उन्होंने कहा, अदिब इब्नक, अपने अपने बेटे को अदब सिखा, और कहा फइन्नका मसूलुन अन वलदिक, तुझसे तेरे बेटे के बारे में, औलाद के बारे में पूछा जाएगा। मादा अदबतहु, तूने उसको क्या डिसिप्लिन बनाया, क्या अदब सिखाया। वमादा अल्लमतहु, और तूने उसको क्या तालीम दी, एजुकेट किया, क्या अदब सिखाया, क्या डिसिप्लिन बनाया। सिर्फ जानकारी काफी नहीं है, जिंदगी में डिसिप्लिन भी आना चाहिए। बच्चों को दीन सिखाना इल्मी एतबार से और दीन पर लाना अमली एतबार से, ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। तो कहा कि तुझसे पूछा जाएगा, व इन्नहु मसूलुन अन बिर्रिका व तवाइयतिही लक, हाँ तेरी औलाद से भी पूछा जाएगा कि उसने तेरे साथ क्या भला किया, क्या भला सुलूक किया या नहीं किया, तेरी फरमाबरदारी की या नहीं की, तेरी औलाद से भी पूछा जाएगा, वो भी मसूल है। खास करके अगर वो बालिग हैं, उनसे पूछा जाएगा, आखिरत में उनसे सवाल होगा, लेकिन तुझसे पहले पूछा जाएगा। क्यों? इसलिए कि उनके बनने बिगड़ने का मदार तेरी तरबियत पर है। अगर तू सही तरबियत करे वो सुधरेंगे, तो उन्हें गलत तरबियत की वो बिगड़ेंगे। इमाम अल-बैहक़ी ने इसको रिवायत किया है। इसी तरह से आप देखेंगे कि नौवीं चीज याद रखने की है कि हम सखावत का एहतमाम करें। मेरे मसाइल, मेरी दुनिया, मेरे प्रॉब्लम, मैं मेरा घर, अपनी अपनी अपने खौल से, अपने कुएं से बाहर निकले। आपसे ज्यादा मुसीबत में कई और लोग हैं, हो सकता है आपका पड़ोसी हो सकता है आपके पास 4 महीने के लिए सारी तैयारी है, उसके पास कल के लिए भी नहीं है। आप अपनी दुनिया में खोए कि 5वें महीने का आप सोच रहे हो, लेकिन आपका पड़ोसी कल का सोच रहा है। ये बड़ी शर्म की बात है कि एक मुसलमान, उसके पास खाने पीने के लिए हो, पेट भर के खाए, और पड़ोसी भूखा, करवटें बदल रहा, और उसको मालूम है, लेकिन फिर भी उसका वो जाने, मेरा मैं जानू। ऐसे वक्त में तो अपने को अपना सोचना पड़ता है। नहीं, ये मुसलमान की शान नहीं है, वो खुद भी मुसीबत से बचता है, अगर उसकी इस्तेदाद है दूसरों का भी सोचता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अहबु नासि इलल्लाहि तआला अनफअहुम लिन्नास, लोगों में सबसे ज्यादा महबूब बंदे अल्लाह के नजदीक वो हैं जो दूसरों को सबसे ज्यादा फायदा पहुंचाने वाले हैं, जो लोगों के लिए नफा बख्श हैं वो अल्लाह के नजदीक महबूब है। तो दूसरों को कितना फायदा पहुंचाता है, ये सिर्फ अपने फायदे के बारे में सोचता है। तो कितना बड़ा बिजनेसमैन है कि हमेशा प्रॉफिट और लॉस में जीता है। तो दुनिया है तो सिर्फ तिजारती सोच तेरे पास है, तेरे पास दुनिया की तिजारत की सोच है, आखिरत की नहीं। सबसे बेहतरीन, महबूब तरीन बंदे अल्लाह के नजदीक वो हैं कि जो लोगों के लिए नफा बख्श साबित हों। वह अहबुल अमाल इलल्लाह तआला सुरूरन तुदखिलुहु अला मुस्लिम, और कहा कि अल्लाह के नजदीक सबसे महबूब तरीन अमल ये है कि वो कि तू किसी दूसरे मुसलमान को, किसी मुसलमान को खुश करे। गमगीन है, फलां वाले साहब का इंतकाल हो गया COVID-19 में, या फलां रिश्तेदार का हो गया, या गमगीन है कि देखो मेरी तिजारत खराब हो गई, इतना माल खरीद के रखा था सब खराब हो गया। कोई फ्रूट वाला है तो कोई तरकारी वाला, कोई क्या है, बाद लोगों की तिजारतें खराब हो गई, स्टॉक खराब हो गया, सड़ गया सब कुछ, क्या करेंगे लोग, खेत खराब हो गए, साइक्लोन आया, फलां चीज हुई, तो हालात में परेशान है लोग। आप उसकी हौसला अफजाई करें, उसको खुश करें, अरे भाई अल्लाह इससे अच्छा देगा तुमको, याद के ऊपर बहुत सवाब मिलेगा इंशाल्लाह। तो आदमी कुछ हौसला अफजाई के कलिमात कह के, पैसा नहीं दिया उसको, कुछ नहीं दिया उसको, लेकिन कम से कम दो बोल भलाई के बोल के उसको खुश करे, ये भी बहुत बड़ा सदका है। तो कहा कि सबसे पसंदीदा अमल अल्लाह के नजदीक ये है कि
तू एक मुसलमान को खुश करे, औ तकशिफ अन्हु कुर्बतन, या इससे बढ़कर ये कि तू उसकी तकलीफ को दूर करे, औ तक़दी अन्हु दैनन, या तो उसके कर्ज को खुद अदा करे, उसकी तरफ से कर्ज को अदा करे, औ तत्रुद अन्हु जुअन, ये कम अज कम ये कि उसकी भूख मिटाए। बहुत बड़ा कुछ नहीं कर सकता भाई, एक वक्त का खाना तो खिला सकता है, उसको खाना खिलाया, उसकी भूख मिटाने के लिए कुछ तो उसको खिलाया। वला अन अमशिया मा अखी फी हाजतिन अहब इलैय मिन अन अअतकिफ फी हाजल मस्जिद यानी मस्जिद अल मदीनति शहवान। आपने फरमाया कि मैं अपने मुसलमान भाई की मदद में, उसकी जरूरत में, उसकी हाजत में चलूं, ये मुझे ज्यादा पसंद है इसके मुकाबले कि मैं इस मस्जिद में, मदीने की मस्जिद में, मस्जिद नबूवी में एक महीने का इतकाफ करूं। एक मुसलमान की हाजत में दौड़ धूप करना, उसके साथ चलना, ये मस्जिद नबूवी में एक महीने एतकाब से ज्यादा पसंद है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। इस हदीस को इमाम अत्तबरानी ने अल-कबीर में रिवायत किया है और शेख अल-अल्बानी ने सैर जाम सगीर में इसको हसन कहा है। इससे मालूम होता है कि इंसान को चाहिए कि अगर वो खुश रहना चाहता है तो किसी गमगीन को खुश करे, वह अपने आप खुश हो जाएगा। जब हम दूसरों को, दूसरों के दुख दर्द में उनके काम आते हैं तो इसका फौरी इनाम अल्लाह की तरफ से ये होता है कि अल्लाह ताला आपकी तकलीफ को हल्का कर देता है। और ये दुनिया में सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि गैर मुस्लिमों का भी तजुर्बा है कि जब आदमी दूसरों के लिए कुछ करता है, उनके दुख दर्द में उनके काम आता है, तो खुद उसके दिल में हल्कापन और एक किस्म की खुशी पैदा होती है कि मैंने कुछ भलाई तो किया। इसलिए कि खुशी सिर्फ माल और दौलत से नहीं होती है, आला खुशी जो होती है वो आमाल से होती है, माल से बढ़कर। तो ये भी याद रखें। आखिरी चीज, दसवीं चीज जो मैं बता के बात को खत्म करूंगा, वो ये कि हम, ठीक है ये मसाइल हैं, हालात हैं, आज ये हालात हैं, कल दूसरे हालात हैं, इससे पहले कुछ हालात थे, आते जाते रहेंगे, लेकिन क़यामत से बढ़ के भयानक हालात कभी नहीं आएंगे। इदा ज़ुलज़िलतिल अर्ध ज़िलज़ालहा, इससे बड़ा अर्थक्वेक, इससे बड़ा ज़लज़ला न तारीख में आया ना आएगा। यौम तुबद्दलुल अर्ध ग़ैरल अर्ध वस्समावात, जिस दिन आसमान यानी जमीन दूसरी जमीन से और आसमान दूसरे आसमान से बदल दिए जाएंगे, जिस दिन पहाड़ चलाए जाएंगे, जिस दिन लोग अल्लाह के सामने पेश किए जाएंगे, यौम यकूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन, जिस दिन इंसान का हिसाब होगा, जिस दिन इंसान जन्नती या जहन्नमी बनेगा, उसके अबदी मुस्तकबल का फैसला होगा, इटर्नल लाइफ के बारे में फाइनल डिसीजन होगा, हमेशा की जन्नत या हमेशा की जहन्नम। इससे तो बढ़ के हालात नहीं है, इससे भयानक हालात नहीं है। तो एक आदमी याद रखे कि इन हालात में वो गिजा ले आखिरत की तैयारी के लिए, वो देखे कि देखो आज ऐसे हालात जरा से पैदा हो गए, क्या हाल हो गया लोगों का, कोई किसी का नहीं, आज कितने परेशान हो गए लोग, आज क़यामत के दिन लोगों का क्या हाल होगा, आखिरत में कितना मोहताज होगा इंसान, आज कितने लोग जिनके पास सब कुछ था आज इतने मोहताज हो गए, आज प्यास और भूख का क्या हाल है, क़यामत के दिन प्यास का क्या हाल होगा, जहन्नम में जाने के बाद वहां भूख लगेगी, वहां प्यास लगेगी, वहां पर खाने के लिए ज़कूम है और पीने के लिए वहां पर हमीम है, वहां का क्या। अक्लमंद आदमी वो है जो छोटी चीज को बड़ी चीज से बचने के लिए सबक बनाए, अपने लिए वो गिज़ा बनाए रूहानी एतबार से, वो छोटी चीज को देख के सोचे और बड़ी मुसीबत से बचने के लिए असबाब इख्तियार करें। दुनिया की बड़ी से बड़ी मुसीबत भी मौत के साथ ख़त्म हो जाती है, लेकिन आखिरत की मुसीबत, अगर इंसान गुनहगार है, आखिरत की मुसीबत मौत से शुरू होती है और उसका हर आने वाला मरहला पहले मरहले से ज़्यादा अशद होता है। हम दुनिया में इतने खो ना जाएँ कि आखिरत को भूल जाएँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में फरमाया वलअज़ाबुल आखिरति अकबर लौकानु यालमून, आखिरत का अजाब दुनिया के अजाब से भी बड़ा है, काश के लोग जानते हैं, काश के इन्हें मालूम होता, इस सूरह ज़ुमर में अल्लाह ने कहा है। इसी तरह से अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है उन लोगों के बारे में जो दुनिया ही में खोए रहते हैं, यहाँ की नेमतें, यहाँ की परेशानियां, यहाँ के ही मसाइल, कामयाबी दुनिया की, नाकामी दुनिया की, अच्छे ख्वाब दुनिया के, और फिक्र और परेशानी और टेंशन दुनिया ही का,
अल्लाह ताला फरमाता है यअलमूना ज़ाहिरन मिनल हयातिद दुनिया, ये बस दुनिया के दुनियावी जिंदगी के जाहिर ही को जानते हैं ऐसे लोग, जो जाहिरी खुशनुमा दुनिया दिखाई दे रही है, माल दौलत ये वो इज्जत ओहदा शोहरत ये सब इसी को जान रहे हैं। वहुम अनिल आखिरति हुम गाफिलून, लेकिन ये लोग आखिरत से गफलत में पड़े हुए हैं। ये दुनिया के जाहिर ही को जान रहे हैं लेकिन आखिरत जो इससे ज्यादा बढ़ के हैं, अच्छे के लिए इससे बेहतर हैं, बुरे के लिए इससे बदतर हैं। वहुम अनिल आखिरति हुम गाफिलून, लेकिन इनका हाल ये है कि ये आखिरत से गफलत में पड़े हुए हैं। इस सूरह अर्रूम में आयत नंबर 7 में अल्लाह ने कहा है। इससे बात मालूम थी कि हमको दुनिया की मुसीबत में ठीक है परेशान होंगे, कोशिश करेंगे, भाग दौड़ करेंगे, उस मुसीबत से बचने के लिए सारे रास्ते तलाश करेंगे, असबाब की हैसियत से हम जो कुछ कर सकते हैं करेंगे, बेफिक्र यूं ही बैठे नहीं रहेंगे, लेकिन हम सिर्फ दुनिया दुनिया करते रहें और आखिर करेंगे कब? बचपन आया, बचपन गया, फिर जवानी आई, फिर जवानी गई, फिर बुढ़ापा आया, फिर बुढ़ापा गया, मौत आई। हर मरहले में आदमी टालता रहता है, बचपन खेल कूद में चला जाता है, जवानी फजूलियात में, खुराफात में और संभलने में, और फिर उसके बाद जब जवानी चली जाती तो बुढ़ापा आ जाता है, लेकिन करने की सलाहियत ही नहीं होती है, इस्तेदाद खत्म होने लगती है। तो इस जिंदगी को हम कब कब संवारेंगे, आखिरत के लिए कब करेंगे? दुनिया के लिए हम 24 घंटे, 24/7, महीना, साल, सब कुछ तो कर रहे हैं हम लोग, पूरी दुनिया ही को दे देंगे जिंदगी, तो आखिरत के लिए क्या है? मसाइल अगर दुनिया की तो इससे बड़े मसाइल आखिरत के हैं, नेमतें अगर दुनिया की तो इससे बेहतर आखिरत की हैं। तो जब दुनिया के लिए इतना कर रहे हैं तो आखिरत के लिए क्यों नहीं कर रहे हैं, और कितना करना चाहिए उसके लिए? अगर आखिरत के लिए उतनी तैयारी नहीं जितनी दुनिया के लिए कोशिशें हैं, तो इस बात की अलामत है कि आखिरत को हमने दुनिया पर तरजीह नहीं दी, या हमें आखिरत के बारे में अभी शऊर ही नहीं है, या तो ईमान में नक्स है या फिर आखिरत के बारे में अंदाजे में हम नाकाम हैं। इसलिए जागना जरूरी है और आखिरत की अहमियत को, आखिरत की फिक्र को अपने दिल में बसाना जरूरी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि इस को हमारे ईमान की तरक्की का जरिया बनाए और हमें आखिरत के लिए तैयारी करने वाला बनाए, और दुनिया की मुसीबतों से टूटने वाला हमको न बनाए, बल्कि इन मुसीबतों में अल्लाह पर तवक्कुल करके अपने असबाब को इख्तियार और आखिरत के बड़े सफर में हमको कामयाब बनने